ओके मैं कैमरा हिलाना नहीं चाहती क्योंकि सब सेट हो चुका है, हिलाऊंगी तो दोबारा सेट करने में टाइम लगेगा। सो ओला अमीगोस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो दिस सैटरडे, इट्स अ सैटरडे फर्स्ट ऑफ ऑल, और इट्स अनदर लाइव सेशन विद अनदर असिस्टेंट विच इज दिव्या, जिसके बारे में मैंने लास्ट फ्राइडे को बताया था। 7:27 हो चुके हैं, आई एम जस्ट अबाउट टू गो लाइव। सो इन केस एनीबडी मिसेज आउट ऑन दैट लाइव सेशन ऑन इंस्टाग्राम, दे कैन ऑब्वियसली कम अप एंड वॉच इट हियर ऑन यूट्यूब। एंड फॉर फ्यूचर असिस्टेंट के लिए भी यहीं पर सब कलेक्टेड रहेगा, सो दैट विल बी ईजियर एंड मोर फीजिबल फॉर एवरीबडी। सो विदाउट एनी फर्दर डू, आलोंजी शैल वी? It's always like the first time, so let's get started. Kind of nervous and excited as usual. All set. I'm gonna go live in another 2 minutes. I have my questions here as usual, laptop pe, and phone se live jayenge. This should be fine, and this is fine. Mera pair nahi aayega isse. So I've moved the camera a little. I just hope it does justice. Please. This feels so good. Talking to another assist always fun. Checking connection. Yes, we are live. I got to just take Divya along. Hello, people. How are you? Ek bari bas Divya bhi aa jaye, then we can just start with our live session. Keep your questions handy. Silvu, play. Ah, she's here finally. Hi. What happened? I don't know. I was just trying to send you a request, or pata nahi ja nahi rahi thi, what was the reason, I don't know, but you are here. Hello, welcome. Thank you so much. Okay, so, yeah, for all the new viewers, she's Divya Singla, and she was also an assistant on Dongle in the year 2019 to 2020, same year as mine. And we recently got in touch with each other again. And first time we got in touch with each other jab lockdown hua tha, right? Yes. France mein. Yes. Happening. So that is how we got to, you know, get in touch with each other. But ye hamara first time hai. So we are gonna take a few questions and exchange our experience and your questions as well. So kuch bhi questions ho, feel free to leave them. Tell us a little bit about Academy the Grenoble. Alright, so kaha pe hai, how did you choose this academy? Alright, so initially when I got to know about this program, I had absolutely no idea about how it's going to be. तो मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था क्योंकि मैं उस टाइम खुद ही लेवल बी वन कर रही थी, एंड माई ट्रेनर गाइडेड मी अबाउट दिस प्रोग्राम एंड इट समहाउ सीम्ड वेरी वेरी यू नो अल्योरिंग टू मी. So I just thought that अच्छा यार पेड वेकेशन है, so let's try for it, okay? So I was also pursuing because मेरा प्लान था कि फ्रेंच टीचर बनना है, तो let's see, क्योंकि टीचिंग वाइज भी अच्छा एक्सपीरियंस देगा. सो आई एक्चुअली रिसर्च फॉर इट फॉर लाइक 2 years, बिकॉज बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जो यहाँ पे सब हमें अटेंड कर रहे हैं अभी इस टाइम, वो भी सब इसी क्वेश्चन के साथ आए हैं. तो exactly. I had exactly the same doubts, and also on top of everything I had this ki is it really worth it? So I you know had these questions in me, and I literally stopped so many past assistants, and I contacted them, I wrote to them, and I was, you know, very hopeful that they would reply to me. And then I got my responses that, you know, some people shared about accommodation ka kaise rehta hai ya cities ka kaise rehta hai. So that's how I started figuring out about things, because hamare time pe iske bare mein information zyada nahi milti thi, hai na. Right now we have you. We have all of us actually. अभी ये है कि right now we have you most of all, right? तो उस time पे seriously नहीं थी information. Yes, exactly. हमारे slot ने actually किया है इसके लिए effort ना, so we are actually making effort that people should get to know. तो उस time पे फिर yes, I actually sought guidance from my trainer, and she told me that okay, you should choose. I chose Montpellier, and I chose Grenoble, and one was Nice. And Nice was the one I was most interested in, by the way. Yay, I got one. But I got chosen for Grenoble. And at that time, I thought that it would be obviously Grenoble City, which was different, which was not true. So Grenoble City, I was placed in a town that was called Cluse. Cluse, yeah. Okay, so it's more near to, yes. And it is more near to Geneva. It shares its border with it. Mm-hmm. And Grenoble se to main almost 1.5 hours away he located. काफी डिस्टेंस होता है,
सो मुझे भी जैसे अकेडमी द नीस मिली थी और मेरे को वही चाहिए थी, दैट वॉज माई फर्स्ट चॉइस. तो मेरे को एक्चुअली मिला तूलोंग, जो कि नीस से अराउंड 2 आवर ड्राइव अवे था, 2-2.5 आवर ड्राइव अवे. सो ऐसा नहीं है कि जो अकेडमी चूज करो वहीं पे सेंटर पॉइंट मिलता है, सो इट इज अ लिटिल डिफरेंट. वन सेकेंड, आई थिंक किसी के क्वेश्चंस आए हैं. शैल वी टेक द क्वेश्चंस इन द बिगनिंग और इन द एंड? हाउ डू यू सजेस्ट? लेट्स डिस्कस दिस फर्स्ट, बिकॉज़ उस टाइम तक और भी सब ज्वाइन कर लेंगे, तो वी विल आंसर एवरीवनस क्वेश्चंस. इज दैट ओके? परफेक्ट, परफेक्ट. वी हैव मोर क्वेश्चंस टू आंसर, सो वी विल बी टेकिंग रैंडम क्वेश्चंस. सो पहले किससे स्टार्ट किया जाए? सबसे ज्यादा मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन मेरे से तो सबसे ज्यादा आईएलटीएस का पूछा जाता है. Then academy कैसे चूज करें, एंड इज द सैलरी इनफ? ये तो डेली एक डीएम इस चीज का डेली होता है, एक मेल इस पे डेली होता है. इसलिए आई ट्राई टू मेक डिफरेंट वेज कि किसी तरह एक सैटिस्फाइंग आंसर मिले. फ्यू छोटे छोटे सैक्रीफाइसेस कैन मेक योर सैलरी मोर देन इनफ. सो व्हाट डू यू फील अबाउट इट? हाउ वाज द सैलरी? वाज इट इनफ या कट टू कट चल रहा था? कैसा था एक्सपेंस? अच्छा, सबसे पहले आई नो दिस थिंग दैट दिव्या वाज पेइंग ओनली इसकी अकोमोडेशन स्टोरी कैसी थी. तो चलो ठीक है, दिव्या आप जस्ट शेयर, हाउ डिड यू फाइंड इट, कहाँ पे, कौन सी साइट पे? व्हेन आई हैड टू अप्लाई फॉर द प्रोग्राम, सबका मेन कंसर्न क्या होता है कि चलो जॉब तो मिली जाए, वो तो चलो यू आर गेटिंग अ कॉन्ट्रैक्ट, बट मेन कंसर्न रहता है कि अकोमोडेशन, क्योंकि अब रहोगे कहाँ, राइट? तो मेरे लिए भी एक मेजर क्वेश्चन था. एंड आई यूज टू, फर्स्ट ऑफ ऑल आई यूज टू प्रे अ लॉट कि मेरा सब कुछ ठीक हो, बस अकोमोडेशन का मैं मतलब चाहती हूँ कि सबसे अच्छा रहे, रेंट वाइज अफोर्डेबल हो, प्लीज ट्रिप्स पे नहीं करना है मुझे कॉम्प्रोमाइज, राइट? सो दैट्स हाउ आई जस्ट केप प्रेइंग. एंड द डे आई गॉट माई ऑफर लेटर, आई वॉज टोल्ड दैट आई वॉज प्लेस्ड इन क्यूज, एंड दे प्रोवाइडेड मी द कॉन्टैक्ट्स ऑफ द पीपल दैट आई वॉज सपोज टू कॉन्टैक्ट इन द लीज़ इटसेल्फ. That's where I contacted, and मेरा पहला ही for the loan. Yes, exactly. I asked them regarding the this you know accommodation, and मेरा पहला ही reply इतना अच्छा, पता नहीं luck था मेरा क्या था. तो they said कि हाँ जी हमारा accommodation within lease है, and it's located on the 5th floor, and the rent is just 50 euros, electricity and chauffage complete. And I was so happy. Yes, everything included. I was like so happy कि हाँ ये चीज मेरी sorted है, घर चाहे कैसा भी, और घर उससे भी अच्छा. Like apartment was amazing. Like मैं बता नहीं सकती कितना ज़्यादा अच्छा घर था वो. तो for me it was the best thing. And how often do you use to cook? So cooking wise I'll tell you what. Like India में मैं कभी cook नहीं करती थी. So I never knew cooking and I didn't like the idea of going to the kitchen. For me you know I was really more busy towards my work. तो मुझे यहाँ पे बोलते भी थे सारे कि थोड़ा सीख ले प्लीज, ठीक रहेगा वहाँ पे, है ना. सो आई नेवर पेड अटेंशन. एंड वंस आई वेंट, मैं यहाँ से वो जो रेडीमेड फूड की पैकिंग्स आती है ना, मैं वो लेकर गई थी. तो 15 दिन की लेके गई थी वो. तो मुझे ये चीज़ पता नहीं, आई वाज मे बी इन सम काइंड ऑफ इल्यूजन कि चल जाएगा, देखेंगे, है ना. तो आई वेंट देयर एंड 15 दिन इज ऑलरेडी अ लॉट. तो स्टार्टिंग का मैंने कर लिया, मैंने कहा चलो जाके सुपरमार्केट में एक्सप्लोर करेंगे, कुछ तो होगा ही होगा. मतलब दिस वाज वन एस्पेक्ट आई नेवर इवन गेव अ थॉट टू बिफोर गोइंग. तो और उससे ज्यादा क्या था कि मुझे कुकिंग खुद पसंद भी नहीं है. तो मैं चलो चली गई वहाँ पे, 15 दिन मैंने अपना चलाया जैसे कैसे, बट आई एम अ ह्यूज फूडी एट द सेम टाइम. तो क्या हुआ कि मुझे इंडियन क्विजीन की बहुत क्रेविंग रहती थी. तो क्या हुआ कि मैंने धीरे धीरे करके ना लाइक यूट्यूब पे वीडियोस, प्लस आई कुड यू नो फाइंड सम स्टफ इन द सुपरमार्केट देयर, तो वहाँ से कुछ सामान लेके, एंड देन आई फिगर्ड समबडी सजेस्टेड दिस वेबसाइट कॉल्ड अनाची पॉइंट. अनाची पॉइंट, इट्स सो हाइप्ड अमंग इंडियन असिस्टेंट्स स्टफ. सी, That was the best gift for me. So मैंने जैसे ही explore किया ना, I ordered so much stuff. मैंने कहा यार ये भी recipe देख ले, ये भी देख ले, ये इसके recipe, इसके सब वो ingredients मंगवा लेती हूँ, जो बनेगा देखा जाएगा. And But was the product, the quality was good? Superb, अच्छी थी, बहुत अच्छी थी. I really liked it. Like हाँ ये नहीं कहूँगी कि exact Indian taste था, that definitely wasn't there, but yes, it was definitely great. So I used to order there itself, and I used to get like you know start cooking. So slowly I explored interest in cooking also. Like I really you know enjoyed the process, though it was really long. So it was good in itself. Like yeah. Your mama must be very happy now. Yes. Like अभी मैं honestly बताऊँ, अभी शायद वो मुझे देख भी रहे होंगे. इस time पे मैं नहीं करती हूँ अभी भी cooking, because I'm too busy at work. अभी भी नहीं करती हूँ. But the thing is कि yes, I have started like learning everything, and now I can cook everything. So that is definitely one thing. She used to give me tutorials via YouTube. हम डिनर कुक करें, ये लोग तो सो गए होते थे यहाँ,
तो कई बार होता था कि शी यूज टू स्टे अवेक एंड टेल मी कि ऐसे ऐसे बनाओ, नहीं तो फिर होता था कि हाँ, तो इट वाज गुड, लेकिन बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था मेरा। तो इन द केस ऑफ 50 यूरो वाला अकोमोडेशन, आई टोटली बिलीव दैट। इट डिड भावना। सो आई टोल्ड यू राइट इन द बिगिनिंग ना, कि मैं प्रे ही ये करती थी कि चलो जॉब वगैरह में तो मैं कर लूंगी आराम से, बस अकोमोडेशन ऐसा मिल जाए, और जो ओनर हो अकोमोडेशन का शुड बी गुड कोऑपरेटिव इनफ, बिकॉज यू आर इन अ फॉरेन कंट्री एंड वहाँ ऐसी कोई ट्रबल आई इज नॉट समथिंग दैट यू कैन रियली हैंडल एकदम से ना। तो प्लस इतना छोटा सा टाउन था वो, हाँ आई न्यू नोबडी, बहुत अच्छा हो गया, लाइक बहुत कम असिस्टेंट्स का था ऐसे वाला, है ना। आई नो अ फ्यू जिनको फ्री भी मिला था, क्योंकि जो प्रोफेसर रेफरों थे, आई नो दिस वन गर्ल, उसकी प्रोफेसर रेफरों के पास ना ये होता है ना जो अटैच होता है इनके घर से, जिसको वो स्टोर और पता नहीं बहुत सारे अलग अलग रीजंस के लिए यूज करते हैं, तो उन्होंने उसको वही दे दिया था, उसमें अटैच्ड किचन, अटैच्ड बाथरूम, सब कुछ था, ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट। ऑल शी हैड टू डू वाज शी हैड टू जस्ट गिव इंग्लिश ट्यूशंस टू हर चाइल्ड, आई गेस हर बेबी बॉय, तो वो इंग्लिश क्लासेस देती थी एंड इन रिटर्न उसका रेंट फ्री होता था। तो यू नेवर नो, यू माइट जस्ट गेट लकी, जस्ट यू नो कीप प्रेइंग, कभी 50 यूरोस कभी फ्री, यू जस्ट नेवर नो। Actually, there is one thing, Bhavna. There is one thing I'm just reminded of while talking to you. I am not really sure, like this is for everyone here, so I'm not really sure whether it holds true for us Indians as well. So, you know, my professor referent, she had registered herself on this one website called Whooping, of which the name we will give on the video later on. Okay, so Whooping was this website on which she had registered herself. Her own kids used to live in, you know, maybe Australia or some other country. She and her husband, they used to have, you know, youngsters at their place, and they would come from different countries and from, you know, within France also. And those were mostly the people who wanted to, you know, travel or maybe study. They used to live with them, and they were supposed to give, like, you know, I don't know, 3 to 5 hours a day apne time ka, and to help them with their kitchen garden, mostly with their kitchen also, and like some chote mote jo kaam hote. To is tarah se tha, and they didn't have to pay anything. So I met some of them when I was invited to, you know, lunch or dinner at her place. So I used to meet some of them, and wo jitna bhi time rehna chahte the wo rehte the, like 2 mahina 4 mahina chahe pura time jitna bhi hamara. To I think it should work for Indians as well, but we'll have to verify that once. You need to share that name, I'll link that in the description, kyunki ye YouTube ke liye bhi short ho rahi hai ye wali video, कि इन केस अगर कोई मिस आउट कर जाए, क्योंकि इसके मैसेजेस और डीएम्स और कमेंट्स भी आए थे बेसिकली इस पोस्ट पे कि विल यू बी रिकॉर्डिंग दिस। डेफिनेटली आई विल, यस। ओके, सो आई हैव अ फ्यू क्वेश्चंस लिस्टेड विद मी एज वेल, सो वी विल जस्ट एक्सचेंज अ फ्यू क्वेश्चंस जो दिव्या के पास है और जो मेरे पास है, एंड देन वी विल सी हाउ इट गोज। ठीक है, टीचिंग, हाउ इज द टीचिंग एक्सपीरियंस ओवरऑल, रायता? So for teaching experience, I would say it was, for me it was amazing. Like I was at a lycée, and I had chosen high school for the first time in my life. मैंने पहले adults को ही पढ़ाया है हमेशा से, तो मेरे को लग रहा था कि शायद थोड़ा challenging हो सकता है, because you know high school students can be a deal to deal with. Okay, so because they are all grown up na, they understand stuff, exactly. They not open up easily, exactly. You have to, you know, break, yes, the ice. But there were instances जहाँ पे वो कुछ ज़्यादा ही open up हो जाते थे, तो वो भी था। I'm going to mention about that. But ये mental blockage होता है before going to France. There is this mental block. Yes, definitely. तो मेरे साथ यही चीज़ वहाँ पे हो रही थी कि वहाँ जाके, like initially when I met them, पहले तो वो सब बहुत ज़्यादा intrigued इस fact से थे that I was Indian, because छोटा सा टाउन, अगर पेरिस जैसी जगह पे जाओ दे आर वेरी यूज टू इट, सो बट फॉर मी बिकॉज छोटा सा टाउन था एंड आई टोल्ड यू आई वाज ओनली इंडियन देयर, राइट, तो दे वर वेरी इंट्रीग्ड अबाउट दिस, एंड इवन उस स्कूल में पहली बार कोई इंडियन असिस्टेंट गया था, तो माय प्रोफेसर आल्सो यूज्ड टू टेल मी दैट, तो वो लोग मतलब दे वर वेरी कोऑपरेटिव, स्टूडेंट्स वर वेरी नाइस, दे यूज्ड टू वर्क अकॉर्डिंग टू हाउ आई गाइडेड देम इन एवरीथिंग, एंड आई वाज गिवन ग्रुप्स ऑफ लाइक 3 to 5 स्टूडेंट्स, समटाइम्स 10-15 स्टूडेंट्स आल्सो, तो प्रोफेसर्स यूज टू कीप दैट इन माइंड कि बहुत बड़ा ग्रुप नहीं देना है, बिकॉज देन येस दे कैन बी स्लाइटली फसी ऑल्सो। एक इंसिडेंट शेयर करती हूँ, आई हैड अ ग्रुप ऑफ 15 स्टूडेंट, दैट वॉज द मैक्सिमम लिमिट आई हैड, एंड आई वॉज टेकिंग अप अ लेसन ऑन साइलेंट फिल्म्स, एंड दिस यू नो वन स्टूडेंट गॉट अप एंड ही सेड दैट आई वुड लाइक टू इलस्ट्रेट यूजिंग अ ड्रॉइंग ऑन द बोर्ड, एंड ही ड्रू समथिंग रियली इनअप्रोप्रिएट। ओके, सो ओके, ओह गॉड, हाउ डिड यू डील विद इट? I just kind of didn't react to it because I knew that, you know, I couldn't really.
तो मैं उसको डांटूं क्या क्या बोलूं, है ना, तो आई वाज टोटली ओके विद इट कि चलो ठीक है, आई डिडंट रियली रिएक्ट. हां मुझे हंसी आ रही थी ऑनेस्टली, इट वाज रियली फनी फॉर मी. देयर वर मोमेंट्स कि जब और भी बहुत सारे मोमेंट्स होते थे कि कभी डबल मीनिंग या कुछ ऐसा चल रहा है उनका, चलता था ऐसा कोई वो नहीं है, वो वैसे चलता है क्योंकि दे आर ऑलमोस्ट लाइक 16 ईयर ओल्ड 17 ईयर ओल्ड, दे मेक बैड जोक्स वियर्ड जोक्स. So yes, you yes, just don't know because you want to laugh at them because yaar hum bhi unhi ke jaise hain lagbhag, bas hamari lifestyle aur you know upbringing wagera different country mein hai, but we understand those jokes. So for me being 24 at that time, 24 mein, what just happened? Did we lose her? Is it alright? Your video got stuck for a minute. Now? It's fine. Okay, perfect. So kya hua tha actually, ye wala jo maine event share kiya na abhi board wala, तो इससे पहले एक दिन ऑलरेडी इससे थोड़े छोटे मैग्नीट्यूड वाला हो चुका था, वो कुछ वर्ड्स के रिलेटेड था लाइक क्लास में. तो वो जो इवेंट हुआ ना उससे मुझे, मैं प्रिपेयर हो गई थी कि इस तरह की चीज़ें यहाँ हो सकती हैं एंड आई डोंट हैव टू फ्रीक आउट. तो वो जो सेकंड टाइम हुआ तो आई वाज काइंड ऑफ ओके विद इट कि कोई बात नहीं यार, हाई स्कूल स्टूडेंट्स हैं, इतना कुछ तो करेंगे ही. यू नो एक्चुअली था हम दोनों का सेकंड, बट मेरे को एज सच कभी ऐसे अनकंफर्टेबल सिचुएशन में मतलब मेरे को डील नहीं करना पड़ा, बिकॉज 98% of them were very cooperative, were very excited all the time. कि जब भी असिस्टों वाला उनकी क्लास होती थी ना, they used to jump कि अच्छा ठीक है हम बच गए अपनी क्लास से, now it's English time. मेरे साथ क्या होता था, एक पूरी क्लास में I used to go और वहाँ पे जो मेरे कलीग होते थे ना वो ऑलरेडी उस क्लास को अटेंड कर रहे होते थे, और मैं बस जाके एंड देन दे यूज टू यू नो डिवाइड द क्लास, लाइक 30 स्टूडेंट्स किया तो दे विल गिव मी 10 और 15 डिपेंडिंग अपॉन कि कितनी नोटोरियस है वो क्लास. तो फिर मेरे को दूसरी क्लासरूम में जो मेरा होता था असिस्टों का, वैसे नॉर्मली असिस्टों जितने भी होते हैं उनका एक फिक्स्ड क्लासरूम हो जाता है, और कभी कभी नहीं भी होता, तो मेरा एक फिक्स हो चुका था, तो आई यूज टू टेक दैट बंच विद मी टू अनदर क्लासरूम और वहाँ पे जाके हमारी क्लास होती थी. तो मेरी तो मोस्टली गेम्स के थ्रू पढ़ाई होती थी, क्योंकि हाई स्कूल वालों को जितना फन वे में तुम पढ़ा सको ना, दे विल बी मोर एंगेज्ड, अदरवाइज दे आर लाइक दे विल नॉट गिव यू एनी रिएक्शंस एंड यू विल हैव नो लीड कि एम आई डूइंग द राइट थिंग, एम आई टेकिंग इट टू फार, एम आई यू नो रनिंग इन द बहुत ज़्यादा स्पीड चल रही है या स्लो चल रहा है, पता ही नहीं चलता. सो इफ़ यू इंक्लूड सम गेम्स विद योर लेसन्स ना, दे विल बी मोस्ट ऑफ द टाइम एंगेज्ड एंड विलिंग टू पार्टिसिपेट. दैट्स वॉट आई हैव नोटिस्ड. फॉर मी एक्चुअली आई नेवर हैड अ फिक्स्ड बंच एंड दैट वाज वन चैलेंज आई हैड, बिकॉज आई एवरी टाइम आई हैड टू डील विद न्यू स्टूडेंट्स एंड आई डिडंट नो देम एंड दे डिडंट नो मी. तो वो वाला कभी ना, मतलब कुछ स्टूडेंट्स का होता था कि एक क्लास लग गई, सेकंड में भी वही है, थर्ड में भी वही है ऐसा, बट देन यू नो एवरी टाइम आई हैड मोस्टली न्यू स्टूडेंट्स ओनली. तो वो एक चैलेंज था विच आई ऑल्सो एक्नॉलेज टू द स्कूल इटसेल्फ व्हेन दे आस्क्ड मी माई एक्सपीरियंस इन द स्कूल, राइट. तो वो जरूर था, बट देन दैट डिपेंड्स. सेकेंड थिंग लाइक यू सेड ना कि आपका गेम्स के साथ था मोस्टली. फॉर मी my teachers, I think they were more traditional in terms of teaching. Maybe it was the impact of the region that I was in. I don't know what it is, but now that you're telling me, so that's what I can figure. So the thing is that for me, it was more traditional that they wanted me to prepare presentations most of the time. PPTs के form में होता था and I used to share stuff like. Plus एक benefit था कि मैं खुद MA in English हूँ, तो मेरे पास क्या था कि novels वगैरह की knowledge थी काफ़ी सारी, which they used to take in class. तो मैं वो उनके ऊपर, वो मुझे चाहते थे कि मैं पीपीटीज की फॉर्म में उनको प्रेजेंट करूं, तो गेम्स की फॉर्म में नहीं था मेरा इतना कभी. मेरा मोस्टली सी आई यूज्ड टू प्ले ड्रीम ड्रम शराड्स विद देम, मिमिक वगैरह अलग अलग तरीकों से, एंड कभी कभी तो क्या होता था, इट यूज टू बी वेरी ग्लूमी एंड रेनी ना उस टाइम पे जब असिस्टों की पूरी ड्यूरेशन होती है, तो कभी कभी रेनबो आ जाता था, वी यूज टू यू नो जस्ट जंप आउट ऑफ द विंडो ऑल ऑफ अस इंक्लूडिंग मी, कि भैया क्योंकि भैया मुझे भी रेनबोज पसंद है, आई एम ऑल्सो ह्यूमन, तो ये सारे विंडोज के बाहर होते थे और मैं भी बाहर होती थी. फिर यू नो आई यूज टू ब्रिंग बैक माई सेल्फ कि नहीं आई हैव टू बी द मैच्योर वन हियर, तो फिर वापस क्लास चलती थी. तो इट वॉज फन. इफ आई हैव नो एक्सपीरियंस इन टीचिंग इंग्लिश, will you still recommend doing this program? Well, I never had experience so much in teaching English specifically, because like in the beginning itself I started teaching English only, but honestly I never really found it so interesting for myself, like I couldn't really teach English, so maine French start ki, theek hai. But teaching is teaching. Agar aapke paas teaching ka koi bhi experience hai, to it's definitely going to help you. Agar nahi bhi hai, if you don't have any kind of teaching experience, in that case also the kind of activities, mere case mein to tha that, you know, because my professor reference always assumed me to be somebody who was very naive, in the sense that, you know, I had never taught, because I never really revealed that to them. So they used to, you know, kind of keep it easy for me, and wo zyadatar kaam kar hi dete the, like they used to give me like some material, to wo khud bhi dhyan rakhte hain. Plus they'll provide you students is tarike ke, like you said Bhavna, ki depending on how notorious the class is,
right? They do keep that in mind because they are quite concerned about also the fact that this person is coming from another country and these students, I know them already, so I have to keep it a balance, right? So the professor referent or whichever professor you're working with is going to keep a balance with that, even if you don't have any teaching experience. Aur sabse badi cheez, this program is, you know, equal for everyone. Matlab chahe tum experience ho, chahe fresher ho, it's totally equal. So you can apply for it, and as long as you have your IELTS 7.5 plus and you have TELF B1 certification and all the documents in place, you'll be sorted. Tell us three Indian things that you took with you. Okay, well, so ye maine Karishma se bhi pucha tha in the last live. This question might need something Indian to wear. So I got a suit stitched for myself, but I never really needed it there. तो उसकी कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी, वो वहाँ पे वैसे ही रखा रहा तो और उसके साथ की मैंने ज्वेलरी ली थी, सो दीज वर द थ्री थिंग्स. अच्छा, आई ऑल्सो टुक वन इंडियन अटायर विद मी. एक्चुअली आई टुक वन दुपट्टा, क्योंकि मेरे को ये था मैं इसको बीच पे जाके आई वुड जस्ट यू नो लेट आउट ऑन द सैंड एंड सिट, मल्टीपर्पज हो जाएगा. एंड देन आई टुक वन कुर्ती विद मी, तो उसके साथ मिक्स मैच करके दुपट्टा चल जाएगा. अपार्ट फ्रॉम दैट अ लॉट ऑफ इंडियन ईयर रिंग्स, क्योंकि उस टाइम पे पता नहीं मेरे को भूत चढ़ा हुआ था. एंड आई यूज टू यू नो गिव देम ऑल्सो दिवाली पे तो नहीं, आई थिंक आई गेव देम गुड बाय गिफ्ट. जो भी मेरे कलीग्स थे आई गेव देम ईयर रिंग्स, और जो मेल थे आई रोट देम अ स्वीट सा लेटर और कुछ ना कुछ छोटी मोटी चीज़, बिकॉज यू नेवर नो ना वेन यू आर गोइंग टू सी देम. Because next year, if even if you are going again for the program, you just never know if the batches and colleagues will be the same. Because sabki posting change hoti rehti hai according to, you know, their experience and everything. जस्ट लिटल बिट ऑफ रेडी टू ईट, क्योंकि मैं इतना पैकेज तो खाती नहीं, तो मैं बस ले गई थी कि कभी कुछ ऐसे मैं कुछ पार्टीज वगैरह होस्ट करूँ या मेरे को कभी ऐसा मौका मिले, विच आई डिड इन द मंथ ऑफ मार्च, जब लॉकडाउन लग रहा था या पता नहीं अजीब सी सिचुएशन थी. ऑल द असिस्टेंट दे वर ऑल स्ट्रेस्ड आउट एंड दे जस्ट वॉन्टेड टू यू नो गैदर अराउंड एंड रिलीव दैट स्ट्रेस, थोड़ा सा बातें करके, क्योंकि उस टाइम पे इतना कुछ था भी नहीं ना कि बाहर जाके कहीं सोशल होए बंदा, ऐसा कुछ भी नहीं था. सो आई होस्टेड अ स्मॉल गेट टुगेदर इन माई हाउस एंड माई कोलोकाथेयर वर वेरी काइंड, दे लेफ्ट द एंटायर हाउस टू मी कि तुम आराम से इन्जॉय करो ताकि स्पेस भी ज़्यादा हो जाए, क्योंकि इतने बड़े बड़े तो हाउसेज होते नहीं ना, फ्लोर्स होते हैं वहाँ पे इन फ्रांस. सो दे वेंट टू देयर फ्रेंड्स प्लेस एंड पूरी दोपहर से लेकर शाम तक द हाउस वॉज टोटली आर्स. तो आई मेड देम भेलपूड़ी जो कि मैं लेके गई थी एंड दे लव्ड इट. मतलब वो सबसे पहले ही ख़त्म हो गई थी, बाकी रोटी एंड दाल वहीं से लेके बनाया था. सो आई टुक अ फ्यू रेडी टू ईट. इसके अलावा अ फ्यू ईयर रिंग्स, अ फ्यू गिफ्ट्स जो इंडियननेस थोड़ी सी शो करें, टू गिव देम, चाहे वो दिवाली पे तुम्हें मौका मिले या फिर बाय द एंड ऑफ द प्रोग्राम. सो इट डिपेंड्स, छोटी मोटी चीज़ें. सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू गिव यू नो डिफरेंट आंसर जो मैंने करिश्मा के टाइम पे दिए थे, ताकि सेम ना हो जाए. तो इसलिए थोड़ा सोच के बोल रही हूँ. Right. I also took some gifts like that. मेरे mostly ऐसे jewellery, छोटे छोटे like trinkets type of things, bangles type की जो Indian look वाली हो. Indian look, exactly. Yes, I gifted them at the end of my program. So Diwali पे I had no such occasion. I don't know कुछ क्या था उस time, I can't remember. But Diwali पे तो इतना अजीब सा FOMO हो रहा होता है ना, because you are just starting out in a new country and you are getting pictures on WhatsApp from your family and friends कि यहाँ पे ये हो रहा है, all festive and fun, and वहाँ पे हम ऐसे होते हैं कि बारिश ही हो रही होती है and it's all gloomy. तो वो टाइम थोड़ा सा वियर्ड होता है. सो बी प्रिपेयर्ड फॉर दिवाली पे, लग सकता है कि वी शुड हैव बीन दिवाली पे थोड़ा सा, हाँ, होम सिक फील होता है दिवाली पे. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी वन मनी सेविंग टिप बीइंग एन असिस्टेंट. मनी सेविंग, आई जस्ट मेड अ वीडियो ऑन दैट एक्चुअली, तो मेरे तो सारी टिप्स वहां पे, आई विल ट्राई टू थिंक ऑफ अ न्यू वन. तो मनी सेविंग का मेरा मनी सेविंग का सी लाइक यू ऑल नो नाउ कि मैं तो 50 यूरोज ही पे करती थी, तो मेरा बाकी तो एक्चुअली सेविंग में ही था. तो मेरा क्या होता था कि लाइक गलत क्वेश्चन पूछ लिया मैंने तो भैया. आई एक्चुअली थिंक इसके रिगार्डिंग यस अदर असिस्टेंट्स विल बी एबल टू रियली गिव अ बेटर आंसर, बट फॉर मी यू नो आई हैव स्पेंट पूरा एज लाइक अ स्पेंड थ्रिफ्ट. मतलब मुझे ना वेकेशंस पे कभी सोचना पड़ा, ना मैंने कभी सुपरमार्केट में जाके सोचा. लाइक देर वर डेज दैट आई यूज टू फील थोड़ा सा लो बिकॉज आई वॉज सो लोन, बिकॉज स्पेशली लॉकडाउन के टाइम. तो आई यूज टू डू थिंग्स फॉर माई सेल्फ, एज इन आई यूज टू बाई स्टफ, यू नो अच्छी कोई बुक लगी या कुछ भी चीज फैंसी सी लगी, या फिर आई यूज टू बाई कैंडल्स, यू नो मेक योर सेल्फ कम्फर्टेबल. यस, एग्जैक्टली. तो मैं ऐसा बहुत कुछ खरीदती थी, और प्लस फूड आइटम्स, लाइक आई एम बिग फूडी, तो मैं बहुत चीजें खरीदती थी. तो आई नेवर हैड टू रियली थिंक अबाउट माई बजट. हाँ, बाद में जरूर लगता था कि यार शायद नहीं स्पेंड करना चाहिए था इस पे, बट हाँ ठीक है, चलो कोई बात नहीं. टाइम ऑफ लाइफ का वो तो हमेशा ही लगता रहेगा, है ना. तो आई really enjoyed, like money ke terms mein to I never had to think. In fact, upar se mere paas, main French bhi teach kar rahi thi online kuch Indians ko,
तो वो वाला जो अमाउंट आता था मैं अपने इंडियन बैंक अकाउंट में लेती थी. एंड ऑनेस्टली आई नेवर हैड टू यूज इट इवन वंस, क्योंकि मेरा सारा असिस्टेंट सैलरी में ही हो जाता था बहुत इजीली. तो इट वाज क्वाइट स्मूथ फॉर मी इन द मनी. दैट्स रियली गुड. क्योंकि यहाँ पे जाने से पहले ना एवरीबडी इज वेरी स्केप्टिकल कि कितनी सेविंग्स रखें, क्योंकि हमारे टाइम पे तो एकदम से अनफॉर्चुनेट चीज़ हो गई ना कि कोविड आया तो सबकी सैलरीज और सेविंग्स पे असर पड़ा. बट अदरवाइज आई थिंक कि इंडियन सेविंग्स अगर किसी की है उसको टच करने की नीड भी नहीं पड़ेगी इफ़ यू आर मैनेजिंग नाइस. अगर 50 यूरोज जैसे अकोमोडेशन है फिर तो यू जस्ट स्प्लर्ज ऑन वेकेशंस और एवरीथिंग. मेरा इवन जब ये था लॉकडाउन के बाद आना भी था, उस टाइम फ्लाइट टिकट्स वगैरह, तब तक भी मेरा इंडियन बैंक अकाउंट बिल्कुल टच ही नहीं हुआ था. वापस आके ही मैंने वो फंड्स यूज किए हैं जब भी किए. इवन आई डिड, वहां पे तब आई डिड, सारा उसी में हो गया था मेरा मैनेज. जबकि हमारा फ्लाइट टिकट्स का भी प्राइस डबल था ऑलमोस्ट. हमने एक का पहले से पे कर दिया था, उसके बाद नेक्स्ट का पे किया, वो रिफंड भी नहीं हुआ सब था. पर वो कभी भी टच करने की भी जरूरत नहीं पड़ी एक बार भी. एंड वॉट इज वन थिंग, अभी बात करते करते मेरे दिमाग में आया, वॉट इज वन थिंग इन फ्रांस कुछ खाने की दैट यू मिस, जिसका टेस्ट बस सोचते ही ना मुंह में आ जाता है कि यार आई रियली वांट टू हैव दैट वंस मोर. आई थिंक दैट हैज टू बी फोंड्यू. फोंड्यू आई नेवर ट्राई. सो या बिकॉज आई वाज इन अ वेरी कोल्ड रीजन, तो वहां पे दे यूज्ड टू कुक इट क्वाइट ऑफन. तो उन्होंने एक बार मुझे इनवाइट किया था लाइक डिनर पे, एंड दैट्स व्हेन आई हैड इट फॉर द फर्स्ट टाइम, एंड दैट वाज फोंड्यू. सो बहुत अच्छा लगा था मुझे. और मैंने इट्स बेसिकली पोटैटो थिंग डिप्ड इन चीज. नो yes yes the bread thing actually, bread thing dipped in cheese. okay Achha. And raclette is also amazing, but because I don't eat meat so they served it to me with potato, but it was amazing. Achha. I really liked it. Yeah, the cheese is really nice. I mean, I wouldn't say I like all the cheese, but I like some of the cheese. Which one was your preferred choice in cheese? Well, kyunki bahut sare cheese hote hain France mein. Exactly. So there was a Swiss cheese. I can't remember the name. There was a Swiss cheese. जो Jerry में भी दिखाते हैं, उसमें Tom and Jerry में भी दिखाते हैं. Which one is it? अच्छा अच्छा वो जिसमें holes होते. I can't remember the name just now. But yes, that's the one I love the most. I don't think that's Camembert. I think it might be. No, it's not Camembert. It's some other. It's some other. I don't know. Sorry. If somebody knows, leave that in the comment section. We would appreciate that. I can't remember right now. Yeah. And actually, talking about cheese, you were saying? No, nothing. Yes. थोड़ा सा ना time lag है, I suppose. थोड़ा सा time lag है video. So I was saying कि Camembert, हाँ, यही लग रहा था मुझे भी. चीज़ के डिपार्टमेंट में ना आई एम नॉट रियली अ बिग फैन ऑफ चीज़. मेरे को पता नहीं, चीज़ इंडिया में भी देख के थोड़ा प्यूकिश फील होता था. तो आई वॉज प्रिपेयर्ड कि वहाँ पे मुझे हर जगह इन माई फेस चीज़ मिलने वाला है. तो आई बेटर यू नो जस्ट मेक अ गुड रिलेशन विद द चीज़. तो जब ओरिएंटेशन हुई थी ना, वी ऑल वर इंट्रोड्यूस टू चीज़ एंड ऑल द फ्रेंच थिंग्स ऑन द प्लैटर, एवरीथिंग ओरिएंटेशन के ब्रेक में. तो आई वॉज लाइक दिस इज माई टाइम टू यू नो जस्ट ट्राई, बिकॉज एवरीथिंग वॉज इंक्लूडेड, वी डिडंट हैव टू पे फॉर एनीथिंग ना. तो आई ट्राइड अ फ्यू, और जिसका टेस्ट मुझे थोड़ा ठीक लगा, खाने लायक लगा, बिकॉज इफ समबडी हु डजंट लाइक चीज ना, उसके लिए ठीक रहेगा. आई लाइक शेव्र बैक देन, क्योंकि शेव्र का टेस्ट इज मोर ऑर लेस हंकर्ड, तो वो मैं खा सकती थी, है ना. शेव्र मुझे अच्छा लगा था. बाकी सब तो प्रॉपर फ्रेंच चीज है, तो वो नहीं हो पाया मेरे से. अदरवाइज ईटेबल्स में फ्रांस का मुझे ये लग रहा था दैट यू विल बी सेइंग समथिंग फ्रॉम द बुलोंजरी, बट फोंड्यू एंड राक्लेट आल्सो इज वेरी गुड. क्योंकि फ्रेंच बुलोंजरी दे आर लाइक नेक्स्ट लेवल. वो तो डेफिनेटली है ना, बट यस समथिंग दैट आई मिस मोर इज गोइंग टू बी फोंड्यू एंड राक्लेट डेफिनेटली. फॉर मी बेसिकली इट्स गोइंग टू बी सोका और कार्ड. हैव यू हर्ड अबाउट दिस? बिकॉज इट गोज बाय डिफरेंट नेम्स इन डिफरेंट सिटीज ऑफ फ्रांस. इट्स बेसिकली बेसन का चीला व्हिच इज बेक्ड एंड इट इज दिस थिक. तो आई यूज टू ईट दिस वेरी ऑफन, लाइक वंस और ट्वाइस अ वीक, एंड बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था. तो वो एक ऐसी चीज़ है कि अगर मैं उसके बारे में सोचूँ, आई जस्ट वॉन्ट दैट इन माई माउथ. तो दैट वॉज वन थिंग. सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, कैन यू सी देम ऑल्सो दिव्या? वेल यस आई कैन डेफिनेटली. ओके, कुड यू प्लीज जस्ट स्किम थ्रू देम? आई जस्ट गो थ्रू द क्वेश्चन ऑन द लैपटॉप. Do we have to give A2 exam first or we can give directly DELF B1? No, ऐसा कुछ नहीं है. आप कोई भी लेवल का एग्जाम लीजिए, आप कभी भी प्रिपेयर कीजिए एग्जाम के लिए, और जिसके लिए भी कर रहे हैं रजिस्टर कीजिए. Nobody is going to ask you. Like मैंने पहले A2 लिया था, तो मैंने कभी भी A1 का एग्जाम नहीं लिया, एंड आई जस्ट अपीयर फॉर A2 एंड देन B1 एंड देन B2. सो दैट वॉज परफेक्ट फॉर मी. सो नोबडी आस्क्ड मी कि A1 का सर्टिफिकेट है. एग्जैक्टली.
एंड इट डजेंट मैटर कि कहाँ से प्रिपेयर कर रहे हो, सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हो, क्लासेस ले रहे हो, ट्यूशंस ले रहे हो, एज लॉन्ग एज यू आर जस्ट अपीयरिंग फॉर द एग्जाम, यू हैव द सर्टिफिकेट, डेल्ट B1 सर्टिफिकेट, यू आर सॉर्टेड. बिकॉज दैट कम्स फ्रॉम द एजुकेशन मिनिस्ट्री ऑफ फ्रांस, सो एनीवेज यू गोइंग टू यू नो गेट द सर्टिफिकेशन व्हिच इज लाइफ टाइम विद इट, सो या नो वरीज अबाउट दैट. Question is, do they pay for the tickets and visa, or we have to pay for them after getting selected? I was about to take that question. All right. Yes. So, would you like to answer on this, Pavna? Okay. Perfect. So, what was that? Pura ek bari bol do. Tickets and visa. Unfortunately, no. You have to pay from your own pocket, ticket, visa, so you have to look out for that. So in short, matlab starting of the program mein bhi agar savings ho to it's better, kyunki in sab cheezon mein kharcha hota hai, visa mein bhi. Aur visa bas ye hota hai ki visa ke liye you don't have to struggle a lot. They send a letter, तो उससे वीज़ा प्रोसेस बहुत स्मूथ और ईजी हो जाता है. और उसमें आई थिंक देर इज अ डिस्काउंटेड प्राइस ऑल्सो ना फॉर ऑल द असिस्टेंट. नॉर्मली इट यूज टू बी 6600. अब हमारे टाइम पे कुछ ऐसा ही था एंड इट वाज अ वेरी स्मॉल अमाउंट, लाइक वेरी मिनिमल. बट आई हर्ड दैट हमारे बाद वाला जो बैच था उनका शायद से थोड़ा सा हायर साइड पे था. आई थिंक मे बी इट वाज लाइक 10,000 समथिंग. सो बट फिर भी इतना ज्यादा नहीं है. सो बेसिकली हाँ, ज्यादा नहीं था, नॉर्मल वीजा से, वीजा प्राइस से कम था. द एक्सपेंस दैट यू आर गोइंग टू मेक ऑन ऑल ऑफ इन सब चीजों पे जो एक्सपेंस आप करने वाले हो, इज नॉट गोइंग टू बी टू मच, बिकॉज एनीवे द फ्लाइट टिकट इज नॉट आल्सो टू एक्सपेंसिव. लाइक आई रिमेंबर माइन बीइंग 26,000 or 27,000 रुपीज ओनली. हाँ, जब वापस आई थी तो वो तो फिर जो थी दैट कॉस्ट मी अबाउट 50,000. वो सिचुएशन वैसी थी, बट 26,000-27,000 तक की जो हो जाती है, एंड वीजा का तो ये वाला अमाउंट है. सो इतना ज्यादा नहीं स्पेंड करने वाले बेसिकली हम स्टार्टिंग में, ऐसा नहीं होता. को मिल गई थी अराउंड 20,000, बट मैंने मई में ही कर लिया था. वंस आई गॉट द आरएटी ना, आई वाज लाइक टिकट बुक, बाकी सब बाद में टिकट बुक. तो मैंने 15th मई के आसपास कर लिया था. मैंने जून में किया था, आई रिमेंबर. बट आई डोंट थिंक दैट रियली मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस. जून और सितंबर में फिर भी काफी टाइम था, तो आई डोंट थिंक दैट, आई डोंट नो. बट मे बी यू वेंट फॉर पेरिस, आई गेस दिल्ली टू पेरिस ली होगी. नो, आई वेंट टू, आई लैंडेड इन लियो. आई लैंडेड इन लियो एंड दैट वाज कौन सा था मेरा एरोफ्लोट से गई थी मैं तो, एंड इट वाज गुड. एंड 26,000-27,000, इवन दैट इज फाइन, बिकॉज़ दैट इज द एवरेज प्राइस ऑफ दिल्ली टू फ्रांस, इंडिया टू फ्रांस, दैट इज द एवरेज प्राइस. इट इज, एंड नॉर्मली मोस्ट ऑफ द असिस्टो मैंने देखा था उस टाइम पे ना, बैक देन व्हाट्सएप के ग्रुप में दे वर डिस्कसिंग की दिल्ली टू पेरिस लें, फिर वहां से ट्रेन लें. और सबके सब जिनका साउथ में भी थी ना पोस्टिंग, दे ऑल वर गोइंग टू पेरिस. आई वाज लाइक कि भाई क्या करोगे, मतलब पेरिस जाके यू हैव टू बिग अच्छे खासे लगेज एंड यू हैव टू कम डाउन टू मतलब साउथ एरिया विद ट्रेन, मतलब हाउ आर यू गोइंग टू ड्रैग द टू लगेज. मैं लियों से, आई वाज लोकेटेड अबाउट आई डोंट नो हाउ मेनी, लाइक 187 किलोमीटर्स, लाइक 2 आवर्स जितना डिस्टेंस था मेरा. So 2 hours is not like that big also. So I got nearest Lyon. Video got stuck. Does your B1 score matter? Do you need a specific percentage to qualify? Actually, B1 score, as far as I know and remember, B1 score matter nahi karta tha, as long as you have 50% and above, क्योंकि वही passing percentage होती है French exams में, Delft exams में. But उसमें भी condition होती है, क्योंकि चार parts होते हैं, उन चारों parts में you have to have 50% in all the four parts. जैसे 25 मार्क्स का एक पार्ट होता है, सो यू नीड टू हैव 12.4 एंड मोर फॉर एवरी पार्ट, उसी को पास मानेंगे. अगर एक में ज़्यादा आ गए, बाकी में कम आ गए इन द डेल्फ एग्जाम का पार्ट, दे विल नॉट कंसिडर यू अ पास डेल्फ एग्जाम का कैंडिडेट. सो यू नीड टू टेक केयर ऑफ दैट. बट मेरे को रिसेंटली सुनने को मिल रहा है कि डू यू नीड अ स्पेसिफिक परसेंटेज टू क्वालिफाई, ये रिसेंटली किसी के मुंह से सुनने को मिला है. आई स्टिल हैवंट गॉट द राइट आंसर कि यू नीड अ स्पेसिफिक परसेंटेज टू क्वालिफाई और नॉट. वील हैव टू वेट फॉर द वेरिफिकेशन. और मैंने भेजी है कुछ कुछ लोगों को, वील सी हाउ इज द एक्सेप्टेंस रेट. इफ़ यू हैव एवरीथिंग सॉर्टेड, सब कुछ, इट्स ऑल डन, देन द रेट इज क्वाइट हाई. But it depends. It still depends because there are a lot of factors that they consider. Okay, where to apply for accommodation? Some site reference. I have actually made a video on this. Actually, Asista Dongle ki puri playlist hai mere channel pe. You can go watch it. And even in the last live session with Karishma, usme bhi accommodation ki kafi baat ki thi. Aur wo wala live session bhi YouTube pe hai, so you can watch that. Usme bahut sare answers mil jayenge. And to the questions jo abhi tumhe pata bhi nahi honge, tumhare dimag mein ho sakta. Let me check if she's here. Can vegetarians even survive there? I don't eat eggs. Okay. Oh, thank God you are here. Yeah.
Am I audible? Sorry for the disconnect. I was just taking their questions. We can do that together now. अब ठीक है, वाईफाई इज ऑल गुड, धोखा नहीं देगा, फिंगर्स क्रॉस्ड. So I was just taking this question that can vegetarians even survive there? I don't even eat eggs. What's your take on that? मैं चिकन खा लेती हूँ, पर मेरा क्या था कि वहाँ पे ना मुझे नहीं अच्छा लगता, मुझे इंडियन फॉर्म ऑफ चिकन से बोल रही है ना, मैं चिकन खा लेती हूँ. मुझे इंडियन फॉर्म ऑफ चिकन ज़्यादा पसंद है, लाइक विद ग्रेवी एंड स्पाइसेस एंड स्टफ. तो वहाँ पे मैंने बटर चिकन एंड ऑल, हाँ हाँ, तो मैं वहाँ पे नहीं खाती थी कभी भी. तो आई हैड ऑल वेजिटेरियन स्टफ. उनका उबला हुआ होता है ना. हाँ हाँ, कभी भी प्रॉब्लम नहीं आई, लाइक नॉट इवन वंस. तो मोस्टली लाइक बॉइल्ड वाला मैं उस फॉर्म में खा नहीं सकती जैसे ना, तो फॉर मी इट वाज रियली इजी. और मैं तो एक्चुअल में प्योर वेजिटेरियन हुई, मतलब प्योर तो नहीं, आई ईट एग्स वंस इन अ व्हाइल, जब जब मेरा मन करता है, बिकॉज उसकी जो कंटेंट होता है वो बहुत अच्छा लगता है कि इट डज गुड टू योर बॉडी. तो कभी कभी आई डू ईट एग्स, बट उसके अलावा आई हैव लिटरली सर्वाइव्ड ऑन वेजिटेरियन फूड, वेजीज एंड फ्रूट्स एंड रोटी सब्जी चावल. इट्स टोटली डूएबल, टोटली. फ्रूट्स एंड डेयरी प्रोडक्ट्स आर द बेस्ट देयर, योगर्ट, याउर. फ्रेंच पीपल लिटरली लिव ऑन याउर, दैट इज योगर्ट, फ्लेवर्ड योगर्ट, और इतने सारे फ्लेवर के मिलते हैं योगर्ट, यू जस्ट कैन नॉट कीप अकाउंट. Yes, exactly. Even if you want to try all of them, you can't. Like, it's so amazing the variety that they have. Okay, so एक question है, कब तक देना होगा B1 this year to be able to apply for the program next year? सेप्टेम्बर में दे दो, डिसम्बर में, नेक्स्ट ईयर के ना तो डिसम्बर में भी दे दो, चाहे नेक्स्ट ईयर के मार्च में भी. बट नाउ दिस डिपेंड्स कि अभी कोविड की सिचुएशन, एग्जाम्स कैंसिलेशन वगैरह सब चल रहा है, तो यू हैव टू सी कि वो मतलब जितना भी ऑर्डियस, जब भी आपको चांस लगता है, यू जस्ट अपियर फॉर द एग्जाम, क्योंकि फिर अभी हमें पता नहीं है कि आई थिंक दे मीन कि उनको नेक्स्ट ईयर मतलब अप्रैल में आरते वगैरह आ जाए और उनको जाना हो. तो दैट मीन्स कि उनको बाय दिसंबर एवरीथिंग सॉर्टेड रखना पड़ेगा, विच मीन्स थोड़ा सा और पीछे जाना पड़ेगा उसके लिए, सितंबर और बिफोर, क्योंकि यू नेवर नो इफ यू वांट टू रीअपीयर एंड यू शुड ऑलवेज हैव सम ग्रेस अमाउंट ऑफ टाइम. तो सितंबर के आसपास अपना आईएलटीएस और टेल्स बियॉन सॉर्टेड कर दो तो आराम से हो जाएगा. व्हाट्स द सिलेक्शन क्राइटेरिया इफ समवन हैज मोर स्कोर लाइक B2 एंड आईएलटीएस, दे विल गेट मोर प्रेफरेंस? अच्छा हाँ, ये क्वेश्चन भी बहुत आता है कि अगर किसी ने B2 दे रखा है और IELTS भी दे दिया है, तो B2 देने वालों को ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है या क्या? Well, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ है, बट हाँ मुझे लगता है कि फ्रेंच में B2 और C1 वालों को ज़्यादा प्रायोरिटी मिलती है, दैट इज फॉर श्योर. But I think the first thing you said, na, I don't totally agree on that, because I don't think Del B2 वालों को प्रेफरेंस मिलती है, because they're totally उनकी जो रिक्वायरमेंट है उन्होंने बहुत अच्छे से प्रिस्क्राइब करा हुआ है कि डेल B1 इज द रिक्वायरमेंट. तो आई डोंट थिंक B2 या C1 वालों को कोई प्रेफरेंस मिलती है, बिकॉज एनी विच वे यू आर नॉट गोइंग टू टीच फ्रेंच ओवर देयर ना, इट्स ओनली इंग्लिश. तो इंग्लिश में प्रायोरिटी रखते हैं वो. यू कुड बी राइट, बट दिस इज व्हाट आई हैव. एंड सबसे बड़ी चीज तो एक्सेंट को इतना ज्यादा हाइप करके रखा हुआ है, यू डोंट नीड टू साउंड लाइक अ फ्रेंच पर्सन टू यू नो टेल द वर्ल्ड दैट यू कैन स्पीक फ्रेंच, क्योंकि एक्सेंट इज देयर थिंग. अगर तुम्हें आती है, दैट्स परफेक्टली फाइन. इट सेम गोज फॉर इंग्लिश. अगर इफ समबडी इज एबल टू स्पीक इंग्लिश, कन्वे द मैसेज, कॉन्वर्स इन इंग्लिश, तुम उसको कैटेगराइज करोगे ना, दैट पर्सन कैन स्पीक इंग्लिश. सेम गोज फॉर एनी अदर लैंग्वेज एंड फ्रेंच ऑल्सो. जरूरी नहीं है ब्रिटिश एक्सेंट या फ्रेंच एक्सेंट पूरा हो तभी आप उसको मानोगे कि हाँ इसकी फ्रेंच अच्छी है या इसकी इंग्लिश अच्छी है, ऐसा कुछ नहीं है. सो डोंट यू नो रेट योर सेल्फ ऑन दीज पेटी थिंग्स. Okay, there is this question, is there any racism that you guys had to face there? Nice question. Nice observation. Did well. You? Mere case mein, no, not really. Actually, naam bata Divya. Divya, naam bata. Nahi, seriously, racism nahi kaungi. Racism nahi hai, definitely nahi hai. एक वो एक नोशन जरूर ये वाला होता है कि अच्छा दिस पर्सन इज फ्रॉम इंडिया, एंड बिकॉज जिस टाउन में मैं थी भाई, क्योंकि मैं थी ही अकेली इंडियन वहाँ पे, तो ऑब्वियसली बात है कोई भी इंट्रीग्ड होगा, है ना. अब हमारी सोसाइटी में यहाँ पे कोई आ जाता है अगर, तो हमें भी होगा कि हाँ दिस इज अ पर्सन फ्रॉम दैट कंट्री, राइट. तो दैट्स ओके, क्यूरियोसिटी, इट्स नॉट एग्जैक्टली रेसिज्म, इट्स नॉट रेसिज्म. आई हैड इवन स्टार्ट यू नो स्टार्टेड आई काइंड ऑफ स्टॉप्ड ऑल ऑफ माई इंट्रैक्शन विद पीपल. मैं बस क्लासेस लगा के वहाँ इंट्रैक्ट करके और आ जाती थी अपना अंदर. स्टार्टिंग एक डेढ़ महीना मैंने ऐसे निकाला, बट देन स्लोली आई केम आउट ऑफ इट, रियलाइजिंग द फैक्ट दैट दिस इज नॉट व्हाट आई केम फॉर हियर, एंड मेरा पर्पज कुछ और है. तो अगर ऐसे ही निकाल दूंगी तो इट्स नॉट गोइंग टू सॉल्व माई पर्पज, राइट. सो आई एक्चुअली स्पोक टू पीपल, आई स्पोक टू माई फ्रेंच ट्रेनर, आई स्पोक टू माई फैमिली, आई स्पोक टू माई फ्रेंड्स,
एंड दैट्स वेयर आई रियलाइज्ड कि नहीं, कुछ चीज़ें हमारी माइंड गेम्स होती हैं. तो रियली डोंट टेक एनीथिंग ऑन योर हार्ट एंड बी ब्रेव, बिकॉज आपका डिसीजन है. दिस इज अ वेरी न्यू लाइफ टाइम काइंड ऑफ एन एक्सपीरियंस एंड मेक द बेस्ट आउट ऑफ. आई थिंक कैरिंग वन वाटरप्रूफ जैकेट विल बी कैरिंग वन वाटरप्रूफ जैकेट इज द बेस्ट. एंड कोइंसिडेंटली दिव्या मेरे पास सेम जैकेट है, वही डीकैथलॉन वाली, द ब्लू वन. तो दैट इज़ वेरी हैंडी. मेरी तो पूरा टाइम वही यूज हुई है एंड आई वॉज जस्ट सो सिक ऑफ टेकिंग पिक्चर्स इन दैट वन जैकेट, क्योंकि ब्लू कलर में ही सारी फोटोज थी मेरी. पूरा पैरिस इज ब्लू कलर में, बल्कि लोग सोच के जाते हैं कि पैरिस में ये पहनेंगे वो पहनेंगे. मेरी सिर्फ उस एक जैकेट में ही सारी फोटोज है, क्योंकि सारा टाइम ही बारिश होती रहती थी. चलो ठीक है, आई थिंक ऑल द क्वेश्चन आर डन, हमारी साइड से भी हो ही गए हैं. बट अदरवाइज जस्ट लेट अस नो हाउ वॉज दिस लाइव, वॉज दिस हेल्पफुल. एंड जिसका भी मिस हो गया आई विल पुट इट ऑन यूट्यूब, और अगर दोबारा लाइव करने की ज़रूरत पड़ी तो वील डू दैट, क्योंकि अब ग्रेनोबल के बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं. क्योंकि जितने भी व्यूअर्स होते हैं ना, जितने भी असिस्टेंट होते हैं, उनको बेसिकली क्या होता है, उनको पर्टिकुलर अकेदमी वाला कोई बंदा मिल जाए ना, उनको बड़ी खुशी होती है कि अच्छा ठीक है, आई हैव दिस पर्सन टू लुक अप टू. तो वील डू अ सेकेंड लाइव इफ नीड बी. लीव योर क्वेश्चन, डी एम एस, वॉट एवर, एंड We'll see each other on YouTube. And Divya ko to abhi bye bye kar lo, otherwise you can DM her. Chalo, theek hai Divya. Thank you for taking the time, a lot of time for this live. Really appreciate it. Chalo, bye bye. Okay, amigos. I hope you found this live useful. Found all the things you were looking for, especially jo academy the Grenoble mein jane wali. You must have found this live very useful. If you did, don't forget to hit the like button, subscribe to the channel, hit the bell button, leave a comment down below, and Divya's Instagram handle I'm leaving in the description box. And with that, I'll take your leave, and in the future there will be more assistant coming up. So leave your questions, and if you have any particular question for any particular academy, let me know in the comment section below, and I'll see you next time. Till then, you know what to do. Dream, hustle and explore. Bye-bye.